आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे खांसी, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। बहुत से लोगों को सर्दी बहुत तकलीफदेह खांसी करती है और बार बार खांसने की वजह से उनके पेट में दर्द भी रहने लग जाता है। तो खांसी के लिए हम एक आयुर्वेदिक औषधि आपको बताएंगे किस प्रकार से हम इसको बिना पैसा खर्च किए घर पे ही बना सकते हैं। आजकल जितनी भी मार्केट में खांसी की पीने की सिरप मिलती हैं या जितनी भी पीने की दवाइयाँ मिलती हैं, उनमें एलोपैथिक दवाइयों में कहीं ना कहीं सेडेटिव होता है, मतलब नशे का काम करती है, जिससे आपको नींद की या उनकी आदत पड़ने के चांसेस रहते हैं। लेकिन जो आयुर्वेदिक सिरप हम आपको बताने जा रहे हैं वो इसकी आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाएगी और आपको खांसी से भी निजात दिलाएगी, और जो सेफ है सबके लिए। इसको आप घर पे ही बना सकते हैं बिना कोई ज़्यादा पैसे खर्च किए। तो आइए हम आपको बताते हैं किस प्रकार से हम खांसी से निजात पाने के लिए घर पे ही आयुर्वेदिक सिरप बनाएं। इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी अदरक की। 5 ग्राम अदरक ले लें हम। 5 ग्राम अदरक को लेके इस प्रकार से हम इसको इमामदस्ते में कूट के इसका रस निकाल लें, और साथ में हम इस 5 ग्राम अदरक के साथ में हम मिला लेंगे 5 से 10 ग्राम तुलसी के पत्ते। ये तुलसी के पत्ते हैं, इनको भी इसमें लेके अच्छे तरीके से कूट के, और थोड़ा सा इसमें अगर हम चाहें तो तुलसी के पत्तों के साथ थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हैं ताकि रस हमारा अच्छी तरीके से निकल जाए। तो इस प्रकार से हम इसको कूटेंगे। थोड़ा इसमें 1-2 बूंद पानी की भी मिला सकते हैं। इसको कूट के इसका रस निकाल लेंगे। तुलसी और अदरक का रस निकाल के इसको हम शहद में मिलाकर तैयार करेंगे। तो इस प्रकार से हम इसको तुलसी को और अदरक को अच्छे से तरीके से कूट लेंगे, और इसमें थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हैं ताकि वो रस अच्छे से निकल जाए। और ये पानी मिला के हमने इसकी ये 2-3 चम्मच तुलसी और अदरक का रस निकाल लिया है। इसको हम अच्छे से यहाँ इसमें डाल लेंगे। छान सकते हैं इसको अच्छे से। तुलसी और अदरक के रस से हम ये 2 चम्मच तुलसी और अदरक का रस हो गया। इसमें हमने थोड़ा सा शहद मिलाना है। 1-1.5 चम्मच के आसपास ये शहद आप इसके अंदर मिला सकते हैं। शहद को 1 चम्मच शहद अच्छे से मिला के, और ये आपका मिश्रण तैयार है। इसको हमने किस चीज़ के साथ लेना है, हमेशा ये ध्यान रखें, जिसको भी ज़्यादा खांसी है इसको गर्म पानी के साथ लें। इसकी 1-1.5 चम्मच दिन में 2 या 3 बार ली जा सकती है, तुलसी और अदरक के शहद को मिला के अच्छे से। और जिनको बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, बार बार खांसी रहती है, तो वो सीतोपलादी चूर्ण ये आसानी से मार्केट से मिल सकता है। इसकी थोड़ी सी मात्रा वो भी साथ इसमें मिला के ले सकते हैं। अदरक और तुलसी के रस के साथ थोड़ी सी शहद मिला के, और सीतोपलादी चूर्ण अगर थोड़ा सा आप ले लें तो बिल्कुल भी खांसी नहीं। या सीतोपलादी चूर्ण ना मिले तो आप ताली सादी चूर्ण भी ले सकते हैं। तो इस प्रकार से गर्म पानी के साथ हमने इस मिश्रण का सेवन करना है, और दिन में 2 या 3 बार इसका सेवन करें। छोटे बच्चों को हम आधा चम्मच भी दे सकते हैं, और बड़े बच्चों को 1 चम्मच दे सकते हैं, और बुजुर्गों को 1.5 चम्मच के आसपास तक भी दिया जा सकता है। तो ये जो खांसी की सिर्फ आप अगर ज़्यादा मात्रा में आप बनाना चाहते हैं इसको, तो हम ज़्यादा मात्रा में अदरक या ज़्यादा मात्रा में तुलसी लेके उसका रस निकाल के शहद में मिला के किसी कांच के बर्तन में, कांच की बोतल में मिला के उसको रख सकते हैं। तो इस प्रकार से ये जो खांसी का मिश्रण आपके लिए तैयार हुआ है, इसको आप इस प्रकार से ये 2 चम्मच आप मिश्रण को थोड़ा सा गर्म पानी मिला के, थोड़ा सा इसमें गर्म पानी मिला के, और यदि बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो थोड़ी सी आप इसके साथ सीतोपलादी चूर्ण भी ले सकते हैं। इसके अंदर थोड़ा सा सीतोपलादी चूर्ण भी आप मिला सकते हैं, जो कि बहुत कारगर है सीतोपलादी चूर्ण खांसी के लिए। तो ये सीतोपलादी चूर्ण थोड़ी सी मात्रा आप इसकी करीब 1 चम्मच का चौथा हिस्सा इस प्रकार से आप ये मिला के दिन में 2 बार लीजिए। गर्म पानी के साथ दिन में 2 या 3 बार लीजिए। ज़्यादा खांसी है तो 3 बार ले लीजिए, और कम खांसी है तो दिन में 2 बार ले लीजिए। आपकी खांसी छूमंतर हो जाएगी। इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी। और जिनको बहुत ज़्यादा कफ आता है, बहुत ज़्यादा बलगम आती है, बार बार कफ, तो उसमें थोड़ी काली मिर्च भी आप डाल सकते हैं। थोड़ी काली मिर्च डालेंगे तो कफ की समस्या, प्रोडक्टिव कफ है जो, वो कम हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये खांसी की बहुत ही ज़बरदस्त आयुर्वेदिक सिरप आप घर पे तैयार कर सकते हैं, जो आपके बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएगी और एलोपैथिक दवाइयों के साइड इफेक्ट से आपको बचाएगी।